हेलो गाइज, मैं हूँ एक गांव का लड़का और आज का जो एक्सपेरिमेंट होने वाला है वो बहुत सारा लंबा पैम पे होने वाला है। आप लोग को क्या लगता है कि अगर इस पैम से मैं किसी भी तरह से अगर साउंड हम सुनाने का प्रयास करें तो क्या इस छोर से लेकर इस छोर में आवाज़ आएगा या नहीं आएगा? तो इसका आज मैं लाइव प्रूफ आप लोग को दिखाने वाला हूँ कि क्या होगा कि अगर हम इस तरफ से साउंड को सुनाएं तो क्या इसमें आवाज़ आता है या नहीं आता है। आज आएगा तो कितना आएगा और नहीं आएगा तो कितना कम आएगा। आज के इस वीडियो में पूरा लाइव मैं आप लोग को सुनाने वाला हूँ कि क्या आएगा। इसको मैं पूरा एक बार पूरा मोड़ के हम सुनाने वाले हैं और इस जहाँ तक लंबा जाएगा वहाँ तक हम लेके सुनाने वाले हैं। क्या इसमें आवाज़ आता है, आएगा तो कितना आएगा, नहीं आएगा तो कितना नहीं आएगा। चलिए इस वीडियो को करते हैं शुरू। अगर चैनल पर नया आए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट और देखते हैं क्या इसमें साउंड हमको सुनने को मिलता है या नहीं मिलता है। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि ये जो पैम्प है वो करीबन 100 से 150 मीटर लंबा है और यहाँ पे देखेंगे कि क्या उस छोर से अगर मैं किसी भी तरह से अगर साउंड या तो ध्वनि को अगर हम सुनने का प्रयास करेंगे तो इस छोर में वो आवाज़ आएगा या नहीं आएगा। तो इसी का मैं एक्सपेरिमेंट करने वाला हूं। तो देख सकते हैं पैम्प का लंबाई कुछ इतना है, करीबन 150 मीटर जरूर है। तो चलिए साउंड को सुनने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले मैं जो पैम्प है उसको मैं लंबा करके सुनने का प्रयास करूंगा। उसके बाद इसको मैं पूरा एक जगह मैं गोल से रख दूंगा, वहां पे हम सुनने का प्रयास करेंगे कि दोनों में कितना डिफरेंट हमको देखने को मिलता है। तो सबसे पहले इसको मैं ट्राई करता हूँ। यहाँ पे हम पूरा तैयारी कर लिए हैं और जो आप लोग को रिकॉर्डिंग सुनाएंगे वो माइक के थ्रू सुनाएंगे, क्योंकि आवाज़ उतना अच्छा से आप लोग को पता नहीं चलेगा कि कितना आ रहा है कितना नहीं आ रहा है। तो पूरा मैं सिस्टमेटिक तरीक़े से यहाँ पे काम कर लिया हूँ। तो चलिए सुनाते हैं। तो देखिए कुछ लंबाई इतना सा है, दिखाने का प्रयास करो थोड़ा सा, और वहाँ पे आवाज़ देगा और यहाँ पे हम सुनने का प्रयास करेंगे कि कितना आवाज़ आ रहा है। तो चलो आवाज़ दिखाओ। आवाज़ आ रहा है, बहुत कम तरीक़ा से आ रहा है, देख सकते हैं। सुनने का थोड़ा सा प्रयास कीजिए। देखिए आवाज़ आ रहा है लेकिन बहुत ही कम मात्रा में आ रहा है, जितना आवाज़ वहाँ पे सुनाया जा रहा है। लेकिन इतना लंबा पैम में भी आवाज़ आप लोग को सुनने का मिलेगा, लेकिन बहुत ही कम मात्रा में। देखिए सुनने का प्रयास कीजिए थोड़ा सा। तो अब इसका मैं क्या करूँगा कि इसको मैं एक जगह गोल कर दूंगा और वहाँ पे सुनने का प्रयास करते हैं कि वहाँ पे ध्वनि हमको किस प्रकार से सुनने का मिलेगा। तो चलिए इसको पहले मोड़ लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि कितना आवाज़ हमको सुनने को मिलेगा। तो यहाँ पे फिर से मैं सिस्टमेटिक तरीक़ा से यहाँ पे लगा लिया हूँ। यहाँ पे एक पहला छोर है और यहाँ पे जो पैम्प मेरा बच गया था उसको मैं यहाँ पे पूरा राउंड करके रख लिया हूँ और दूसरा छोर हमको उस जगह पे देखने को मिल रहा है। अब देखते हैं साउंड बजा के, इस छोर से मैं साउंड बजाऊंगा और वहाँ पे मैं सुनने का प्रयास करूँगा कि आखिर वहाँ पे साउंड कितना ज़्यादा जा रहा है। उस टाइम तो जा रहा था लेकिन बहुत ही कम मात्रा में जा रहा था। अभी देखते हैं कि कितना ज़्यादा जाएगा। तो चलो साउंड को तैयार करो। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा पहला गाना बज रहा है एक छोर में और एक छोर जो मेरा है वो यहाँ पे है। यहाँ पे सर्कल बना दिए हैं जिससे सॉन्ग हो सकता है थोड़ा बहुत रुकने का, अगर प्रयास करेगा तो यहाँ पे रुक सकता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। अब यहाँ पे एक छोर मेरा पास यहाँ पे, अब देखते हैं कि यहाँ पे मेरा आवाज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है। आ रहा है तो कितना आ रहा है आप लोग को सुनाने का प्रयास करते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे आवाज़ आ रहा है, उतना ही मात्रा में आ रहा है जितना अगर हम पैम्प को पूरी तरह से अगर लंबा कर दे या तो राउंड सर्कल में भी अगर हम सुनाने का प्रयास करें तो उतना ही आवाज़ आता है जितना पे अभी आपको सुनने को मिल रहा है। देख सकते हैं बहुत कम मात्रा में आवाज़ आ रहा है, क्योंकि इसका जो पैम्प का जो मोटाई है वो काफ़ी पतला है। इसके वजह से जितना इसमें आ पा रहा है उतना आने का प्रयास कर रहा है। हो सकता है ये वीडियो में आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि अगर बहुत सारा लंबा पैम्प या तो मेरा पास यहाँ पे 100 मीटर या तो 150 मीटर है, फ़र्क ये नहीं पड़ता है, आपका सॉन्ग सुनने को मिलेगा।
थोड़ा बहुत मिलेगा या तो बहुत सारा मिलेगा। तो हो सकता है इसमें आपको समझ में आ गया होगा कि आपको आवाज़ सुनने को ज़रूर मिलेगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं ऐसा ही किसी नए कमाल का नए टॉपिक लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।